أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم فتوكل على الله إنك على الحق المبين صدق الله العظيم بزرگوں اور پیارے بھائیوں سورہ نمل کی آیت نمبر 67 سے لے کر 79 تک کی میں نے تلاوت کی ہے پہلے ان آیتوں کا ترجمہ ہم دیکھتے ہیں آیت نمبر 67 کا ترجمہ یہ ہے اور جو لوگ ایمان نہیں لائے وہ کہتے ہیں کہ جب ہم اور ہمارے باپ دادا مٹی ہو جائیں گے تو کیا ہم زندہ کر کے قبر سے نکالے جائیں گے اس کے بعد والے آیت کا ترجمہ ہے اس طرح کا وعدہ تو ہم سے اور ہمارے باپ داداؤں سے پہلے سے کیا جاتا رہا ہے یہ محض من گھڑت کہانیاں ہیں جو پہلوں سے نقل ہوتی آ رہی ہیں آپ کہہ دیجئے کہ زمین میں چل پھر کر دیکھ لو کہ گنہگاروں کا کیسا انجام ہوا اور اے نبی جی آپ ان پر غم نہ کیجئے اور یہ لوگ جو شرارتیں کر رہے ہیں اس سے تنگ دل نہ ہو جائیے اور وہ کہتے ہیں کہ اگر تم سچے ہو تو بتاؤ یہ وعدہ کب پورا ہوگا آپ فرما دیجئے جس چیز کی تم جلدی کر رہے ہو کیا بعید ہے کہ اس کا کچھ حصہ تمہاری پیٹھ ہی پر آ پہنچا ہو اور یقیناً آپ کا رب لوگوں پر بہت مہربان ہے لیکن اکثر لوگ ناشکری کرتے ہیں اور یقیناً آپ کا رب ان باتوں کو بھی جانتا ہے جو ان کے دلوں میں پوشیدہ ہیں اور ان باتوں کو بھی جانتا ہے جن کو وہ ظاہر کرتے ہیں اور آسمان و زمین میں کوئی ایسی چھپی ہوئی چیز نہیں ہے جو واضح کتاب یعنی لوح محفوظ میں موجود نہ ہو بلا شبہ یہ قرآن بنی اسرائیل سے ان میں سے اکثر باتوں کو بیان کر رہا ہے جن کے متعلق وہ لوگ جگڑتے رہتے ہیں اور یقیناً یہ کتاب ایمان والوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ اور سراپا رحمت ہے آپ کا پروردگار ان کے درمیان ضرور اپنے حکم سے فیصلہ کرے گا اور وہی بہت زبردست اور سب کچھ جاننے والا ہے اس لیے آپ اللہ پر بھروسہ رکھیے یقیناً آپ حق پر ہیں جو بالکل واضح ہیں یہ چند آیتیں میں نے پڑھی ہیں ان آیتوں کا خلاصہ یہ ہے جیسا کہ گزشتہ کل ہم نے سنا تھا کہ قرآن کے بنیادی تین مضمون ہے تین ٹاپک ہے پہلے نمبر پر توحید یعنی اللہ کی وحدانیت کو ثابت کرنا دوسرے نمبر پر رسالت کو ثابت کرنا اور تیسرے نمبر پر بعث بعد الموت یعنی مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے کو ثابت کرنا اس سے پہلے توحید کی باتیں تھیں
उसके बाद रिसालत की बातें हुई। अब बास बादल मौत यानी मरने के बाद दोबारा जिंदा करने के मुतालिक बातें हैं। जैसा कि हमने गुज़िश्ता कल सुना था कि मुशरिकी ने मक्का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बार बार ये सवाल करके परेशान कर रहे थे कि मोहम्मद आप कहते हैं कि एक दिन कयामत आएगी, तो बता दो वो कयामत कब आएगी, कौन से साल में आएगी, कौन से महीने में आएगी, कौन से वक्त में आएगी, बता दो। उसके जवाब में अल्लाह ताला ने फरमाया था कुल ला यालमु मन फिस समावाति वल अर्द अल गैब इल्लल्लाह, के नबी जी आप इनसे कह दो कि कयामत का ताल्लुक गैब से है और गैब की बातें सिवाय अल्लाह रब्बुल इज्जत के कोई नहीं जानता है। अब आगे मुशरिकी ने मक्का और काफिरी ने मक्का का यही एतराज यहाँ बयान किया गया है कि काफिर लोग ये कहते थे कि ये कैसी अजीब बात है कि जब हम मर जाएंगे और सर कर मिट्टी हो जाएंगे हमारे जिस्म, फिर हमको कब्रों से दोबारा उठाया जाएगा, ये तो अजीब बात है। और फिर आगे कहते थे कि ये दोबारा जिंदा किए जाने की बातें हमसे पहले हमारे बाप दादाओं से भी कही जाती थी, लेकिन आज तक उनमें से तो कोई जिंदा होकर नहीं आया, ये कोई हकीकत वाली बात नहीं है, ये तो सिर्फ अगलों की किस्से कहानियां हैं। इन हादा इल्ला असातीरुल अवलीन, यानी अगलों से नकल दर नकल होते होते चली आ रही है ये बातें, इन बातों की कोई हकीकत नहीं है, ऐसा काफिरीन कहते थे, मुशरिकीन कहते थे। उनके जवाब में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कुल सीरू फिल अर्द, नबी जी आप इनसे कहो कि जमीन में चलो फिरो, फंजुरु फिर देखो, कई फकान आकिबतुल मुजरिमीन कि तुम्हारे जैसे जो मुजरिम लोग पहले इस दुनिया में रहते थे बसते थे उनका अंजाम कैसा हुआ, कि हमने कैसे उनको हलाक कर दिया, यानी अगर तुम भी सरकसी पर तुले रहोगे और आखिरत पर यकीन नहीं करोगे और बुरे आमाल करते रहोगे तो तुम्हारा अंजाम भी अगलों की तरफ बुरा होगा, जैसे अगलों को हलाक कर दिया गया तुमको भी हलाक कर दिया जाएगा। तो तुम जमीन में घूमो फिरो, तुमको अंदाजा हो जाएगा कि तुम्हारे जैसे सरकसों का क्या अंजाम होता है। इनको इतना ही जवाब दिया गया, इनके सवाल में कयामत का परफेक्ट वक्त नहीं बताया गया, बल्कि कहा गया कि दूसरे लोगों को देखो और उनसे इबरत हासिल करो। आगे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है बतौर तसल्ली के वला तहजन अलैहिम वला तकुन फी दैकिम मिम्मा यमकुरून, कि मुशरिकीन और काफिरीन आपकी बात नहीं मानते हैं, आपको जुतलाते हैं, कुरान को जुतलाते हैं, कयामत को जुतलाते हैं, तो इनके जुतलाने की वजह से आप गमगीन ना हो, आप बिल्कुल गमगीन ना हो, गम ना करें। वला तकुन फी दैकिम मिम्मा यमकुरून, और सीने में तंगी महसूस ना करो, इनके इनकार की वजह से आप अपने सीने में तंगी महसूस मत करो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोया के तसल्ली दी जा रही है कि शायद इन लोगों के हक में, इन लोगों की तकदीर में ईमान लाना नहीं है और आपकी जिम्मेदारी सिर्फ बातें बयान कर देना है। आपने बातें खोल खोल कर इनके सामने बयान कर दी, अब ये आपकी बातों पर यकीन नहीं करते हैं तो आप खा मखा गमगीन ना हो, लेकिन कुर्बान जाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाते अकदस पर आपको हमेशा अपनी उम्मत की बहुत फिक्र रहती थी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते फिरते फिक्रमंद रहते थे। हुजूर की सीरत में ये बात लिखी हुई पाई जाती है कि दाइमुल फिक्र थी, हुजूर हमेशा फिक्रमंद रहते थे, उम्मत का गम था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उम्मत की फिक्रें थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बतौर तसल्ली के फरमाया कि आप गमगीन ना हो और इनकी बातों पर दिल में तंगी महसूस ना करो। और आगे फरमाया अल्लाह ताला ने कि आपसे पूछते हैं वयकुलूना मता हादल वादु इन कुंतुम सादिकीन, ये आपसे पूछते हैं कि कयामत का वादा कब पूरा होगा, अगर तुम सच्चे हो तो बताओ, कयामत लेकर आओ, या उसकी कोई तारीख बता दो, कोई साल बता दो, कोई वक्त बता दो। कुल ए नबी जी आप कहिए
असा अन यकून रदिफ लकुम बादु लदी तस्ताजिलून। आप कह दीजिए कि जिस चीज की तुम जल्दी कर रहे हो, क्या बईद है कि उसका कुछ हिस्सा तुम्हारी पीठ पर आ ही पहुंचा हो, यानी जिस अजाब से मैं तुमको डरा रहा हूं वो मुकम्मल अजाब तो कयामत के बाद होगा, लेकिन हो सकता है कि अजाब का कुछ हिस्सा जल्द ही तुम्हारे ऊपर आ जाए। उसकी एक सूरत तो ये है कि तुमको मौत आ जाए और कुफर और शिर्क की हालत में मरोगे तो मरते ही अजाब शुरू हो जाएगा। एक रिवायत में है, मम मात फकत कौमत कयामतुहु औ कमा कौल, जो मर गया उसकी कयामत कायम हो गई, यानी अगर उसने अच्छे आमाल किए थे तो उसको राहत शुरू हो जाती है और अगर बुरे आमाल किए थे तो तकलीफें शुरू हो जाती है। तो अल्लाह ताला फरमाते कि आप इनसे कह दो कि जिस बात की तुम जल्दी मचा रहे हो बहुत करीब है और हो सकता है कि कुछ हिस्सा तुम्हारे पास आ भी गया हो, यानी तुम्हें से बहुत सारे मर गए, उनकी कयामत वाकई हो गई, उनका अजाब शुरू हो गया। और दूसरी जाहिरी सूरत यह पेश आई कि जितने भी लोग कयामत का मुतालबा करते थे, कयामत के बारे में जल्दी करते थे, गजवे बदर के मौके पर तमाम मुशरिकीन के जो बड़े बड़े सरदार थे और इस्लाम की मुखालफत में बहुत आगे आगे रहते थे, वो तमाम बड़े बड़े सरदार गजवे बदर के मौके पर मुसलमानों के हाथों जिल्लत और रुसवाई के साथ मारे गए। ये उनकी कयामत वाके हो गई, ये उनको अजाब का कुछ हिस्सा दुनिया में ही मिल गया और पूरा का पूरा अजाब तो कयामत के बाद मिलेगा। खैर, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि आप इससे कह दो कि कयामत कोई ऐसी चीज नहीं है जिसके बारे में तुम जल्दी मचा रहे हो, और अभी फिलहाल तुम्हारी इतनी ज्यादा सरकशी के बावजूद, तुम्हारे अजाब के मुतालबे के बावजूद अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब नहीं आ रहा है। इसकी वजह भी ये है कि वही न रब्बकल अदु फदलिन अलन नासी वलाकिन अक्सरहुम ला यशकुरून, कि यकीनन आपका रब लोगों पर बहुत मेहरबान है लेकिन अक्सर लोग नाशुक्री करते हैं। खैर, अल्लाह रब्बुल इज्जत का मामला ये नहीं है कि बंदा गलती करे और फौरन उसकी पकड़ कर ले। अल्लाह रब्बुल इज्जत की सुन्नत, अल्लाह रब्बुल इज्जत का तरीका कार ये रहा है कि अल्लाह ताला हमेशा बंदों को मोहलत देते हैं, ढील देते हैं, सुधरने का मौका देते हैं, चांस देते हैं। फिर भी जब बंदा नहीं सुधरता है और उसकी तकदीर में बदकिस्मती लिखी हुई होती है, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब उसके ऊपर आता है, और जब एक मर्तबा अल्लाह की पकड़ आ जाती है फिर वो बंदा बचता नहीं है। तो तुम ये जो अजाब मांग रहे हो, जल्दी मचा रहे हो, फिर भी अल्लाह रब्बुल इज्जत अजाब नहीं दे रहा है, इसकी वजह यह है कि अल्लाह ताला लोगों पर बहुत फजल का मामला फरमाते हैं लेकिन लोगों का हाल ये है कि उनमें के अक्सर अल्लाह के फजल पर शुक्र अदा नहीं करते हैं बल्कि नाशुक्री करते हैं। आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, वइन्ना रब्बका लयअलमु मा तुकिन्नु सुदूरुहुम वमा युलिनून, और यकीनन आपका रब उन बातों को भी जानता है जो उनके दिलों में छुपी हुई है और उन बातों को भी जिनको वो जाहिर करते हैं, यानी आपके सामने जो कुछ बातें करते हैं खुलकर, उससे भी आपका रब वाकिफ है। आप उनकी बातों से तंगदिल न हो जिए, गम न कीजिए, और जो बातें वो पोशीदा तौर पर चुपके चुपके करते हैं वो बातें भी अल्लाह रब्बुल इज्जत अच्छी तरह जानता है, आप उनसे बेफिक्र रहिए। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमा मिन गाइबतिन फिस समाई वल अर्दी इल्ला फी किताबिन मुबीन, और आसमान और जमीन में कोई ऐसी छुपी हुई चीज नहीं है जो वाज़ह किताब यानी लोहे महफूज में महफूज न हो। यानी लोहे महफूज में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कायनात को पैदा करने से पहले सब कुछ लिख दिया है, उसमें ये बात भी लिखी गई है कि किस कौम पर कब अजाब आएगा। अब जो वक्त लोहे महफूज में मुकर्रर हो चुका है, कर दिया गया है, लिख दिया गया है, न उस वक्त के आने से पहले अजाब आएगा और न वक्त आने के बाद उसमें कोई ताखीर होगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर चीज का एक वक्त मुकर्रर कर दिया है। ये मुशरिकीन मक्का और काफिरीन मक्का कितना ही जल्दी मचा ले कयामत के बारे में और अजाब के बारे में,
लेकिन जो वक्त लोहे महफूज में तय हो चुका है न उससे पहले अजाब आएगा और न वक्त आ जाने के बाद अजाब आने में देर होगी। जो वक्त लिखा गया उसी वक्त पर अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब आकर रहेगा। और आगे अल्लाह ताला ने फरमाया इन हादल कुरान यकुस्सारा बनी इसराइल अक्सर अल्लदी हुम फीही अख्तलिफून कि ये जो कुरान है और ये कुरान तुमको कयामत के बारे में गारंटी देता है, कयामत का वादा करता है, तो जान लो कि कुरान एकदम सच्ची किताब है। जब सच्ची किताब में कयामत की बात लिखी गई है तो कयामत का आना यकीनी है, उसमें कोई शक नहीं। क्योंकि कोई भी बात सच्ची है या झूठी उसका अंदाजा कैसे लगाया जाएगा? बात कहने वाले को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि बात कहने वाला अगर सच्चा है तो उसकी बात भी सच्ची होगी। जैसे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब कुरैश वालों को जमा किया था, जब आयत करीमा नाजिल हुई वानदिर आशीरतकल अकरबीन अपने रिश्तेदारों को डराइए, अलल ऐलान उनको दीन की दावत दीजिए, तो हुजूर पहाड़ी पर चढ़ गए थे, अपने रिश्तेदारों को नाम ले लेकर पुकारा, फिर पूछा था कि अगर मैं कहूँ कि पहाड़ के पीछे तुम्हारे दुश्मन है जो तुम पर हमला करने वाले हैं तो तुम उसको सच मानोगे? सब ने कहा था कि हम आपको बिल्कुल सच्चा जानते हैं। और मुशरिकीन मक्का और काफिरीन मक्का ही ने आपको अमीन और सादिक का लकब दिया था। तो बात सच्ची है या झूठी वो कहने वाले पर डिपेंड करता है। कहने वाला सच्चा है तो बात भी सच्ची होगी। और यहाँ कयामत की बात कुरान कह रहा है तो कुरान सच्ची किताब है। कुरान तो ऐसी किताब है कि अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना हादल कुरान यकुस्सु अला बनी इसराइल अक्सर अल्लज़ी हुम फीही यख्तलिफून, बिला सुबह ये कुरान तो बनी इसराइल से उनमें से अक्सर बातों को बयान कर रहा है जिनके मुतालिक वो लोग झगड़ते रहते हैं। यानी ये कुरान तो बनी इसराइल में जो आपस में इख्तिलाफात थे उनमें भी सही सही जो बातें थी उसको बयान कर रहा है। तो यही कुरान जो बनी इसराइल में सही बातों के जरिए फैसला करता हो, क्या कयामत की बात जब बयान करता है तो झूठ हो सकती है? हरगिज झूठ नहीं हो सकती। ये कुरान सच्चा है तो कुरान जो खबर दे रहा है कयामत की वो खबर भी एकदम सच्ची है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं वइन्नहु लहुदा वरहमतुल लिलमुमिनीन, और यकीनन ये किताब यानी कुरान करीम ईमान वालों के लिए हिदायत का जरिया और सरापा रहमत है। यानी दुनिया में हिदायत का जरिया है और आखिरत में अंजाम के एतबार से रहमत है कि जिन्होंने भी कुरान को माना, उसके अहकाम को अपनी ज़िंदगी में अपनाया, कुरान की गाइडलाइन के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारी, उन लोगों को दुनिया में हिदायत और सीधा रास्ता मिलेगा और आखिरत में अच्छा ठिकाना मिलेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत आगे फरमाते हैं इन्न रब्बका यक़्दी बैनहुम बिहुक्मिही वहुवल अज़ीज़ुल अलीम, आपका परवरदिगार उनके दरमियान जरूर अपने हुक्म से फैसला करेगा और अल्लाह रब्बुल इज्जत बहुत जबरदस्त और सब कुछ जानने वाले हैं। यानी अभी तो ये लोग आपसे इख्तिलाफ करते हैं, आपकी बातों का इनकार करते हैं, झुतलाते हैं, लेकिन कल कयामत का दिन आएगा तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फैसला कर देगा कि खड़ा कौन था और खोता कौन था, सही कौन था और गलत कौन था। उस वक्त तो फिर कोई हुज्जत और दलील किसी के पास नहीं बचेगी। फतवक्कल अलल्लाह इन्नका अलल हक्किल मुबीन, इसलिए नबी जी आप अल्लाह पर भरोसा रखिए, यकीनन आप हक पर हैं और ऐसा हक जो बिल्कुल वाज़ह है। यानी इनके इनकार की वजह से आपको शक में मुब्तला होने की कोई जरूरत नहीं है, आप बिल्कुल हक पर हैं, आप अपने मिशन में लगे रहिए, ईमान की दावत, कुरान की दावत, आमाल की दावत इनको देते रहिए और इनके इनकार की वजह से जर्रा बराबर गम न कीजिए, दिल में तंगी महसूस न कीजिए, आप अपना काम करते रहिए। कयामत आएगी, अल्लाह रब्बुल इज्जत खरे खोते का फैसला फरमा देंगे। खैर, इन आयतों के अंदर आखिरत को साबित किया गया है, मरने के बाद दोबारा जिंदा होने को साबित किया गया है। कुरान करीम में कई आयतें ऐसी हैं जिसमें मरने के बाद दोबारा जिंदा करने को साबित किया गया है और दलीलों के जरिए उनको साबित किया गया है। कभी तो यूं फरमाया गया कि पहले तुम कुछ भी नहीं थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इंसान को पहली मर्तबा
मिट्टी से पैदा किया, यानी हजरत आदम अली सलातो सलाम को मिट्टी से बनाया, फिर नुतफे से यानी मनी के नापाक कतरे से पैदा किया। तो जो अल्लाह इंसान को पहली मर्तबा मिट्टी से बना सकता है, मनी के नापाक कतरे से पैदा कर सकता है, वही अल्लाह क्या दूसरी मर्तबा पैदा नहीं कर सकता? ये मिसाल भी दी। कभी तो इस तरीके से भी समझाया कि देखो ये जमीन, आज गर्मी का मौसम है, बंजर सी जमीन महसूस होती है, न सब्जा है, न दरख्त पर पत्ते हैं, बिल्कुल सूख गए हैं। लेकिन इसी जमीन पर थोड़े दिनों के बाद, थोड़ी मुद्दत के बाद जब आसमान से बारिश बरसेगी तो ये जमीन फिर से लहलहाने लगेगी, गोया कि ये जमीन फिर से जिंदा हो जाएगी। अभी मुर्दा है, बंजर है, बारिश होते ही आबाद हो जाएगी, जिंदा हो जाएगी। बस यही मिसाल है मरने के बाद दोबारा जिंदा होने की, कि वक्त पर तुमको मौत आती है, जब अल्लाह चाहेगा तो दूसरी बार तुमको जिंदा कर देगा, उसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए कोई मुश्किल बात नहीं है। खैर, आज की बातों का खुलासा यही है कि इन बातों में मरने के बाद दोबारा जिंदा होने को बयान किया गया है और कुरान करीम में कई मिसालों के जरिए ये बात साबित की गई है। उसमें अकली दलीलें भी बयान की गई है कि मरने के बाद जिंदा होना ये कोई बहुत मुश्किल चीज नहीं है और अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए तो कुछ भी मुश्किल नहीं है। अल्लाह का शुक्र है कि हमको अल्लाह ताला ने ईमान की दौलत दी है और मरने के बाद दोबारा जिंदा होने का यकीन भी अता फरमाया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज्जत मरते दम तक हमारे ये अकीदा सही सलामत बाकी रखें, हमें तौहीद की दौलत नसीब फरमावे और इसी तरह मरने के बाद दोबारा जिंदा होना है उसका यकीन हमारा मजबूत से मजबूत बनाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।